हेलो रॉय। जैसे कि हम सबको पता है कि हम कोरोना के जो हो रहे हैं, जो ऐसा कोरोना का पैंडेमिक जो है स्प्रेड हो रहा है, सो हमने क्या करना है। ओके, नॉट ओनली फॉर कोरोना वायरस से बचने के लिए हमें ऐसे भी हेल्दी रहना होगा। ओके, सो हमें हेल्दी रहने के लिए क्या जो सबसे बढ़िया तरीका है घर में जो हम कर सकते हैं, दैट इज कि हम जो है बॉइल्ड वाटर पीना होगा। ओके, सो हमें डेली बॉइल्ड वाटर पीना होगा, चाहे गर्मी है। ओके, दिन में आप ठंडा थोड़ा सा कोल्ड पानी, नॉर्मल जो पानी होता है उसे पी सकते हैं, तो बट अगर हम सुबह सुबह गर्म पानी पियेंगे तो अच्छा होगा, और जो ज्यादा पानी पीना है। और अगर आपको लगता है कि आप थोड़े से बीमार हो या कुछ ऐसा लगता है, तो आप हल्दी के साथ जो दूध वाला हल्दी होता है जो सॉरी जो हल्दी वाला दूध होता है उसको आप पी सकते हैं। ओके, तो ऐसे ही आपको कोरोना से बचने के लिए ऐसे कुछ करना पड़ेगा, और जो जो जंक फूड है उसको अवॉइड करो। ओके, और सो सबसे बढ़िया तरीका यही है अपनी को हेल्थ को मेंटेन रखने के लिए, दैट इज गर्म पानी। ओके, गर्म पानी पियो रोज सवेरे। सो दैट्स व्हाट आई वांट टू शेयर इन दिस वीडियो। प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल इफ यू लाइक दिस वीडियो। थैंक यू वेरी मच।